गुलाब का फूल सुंदर वातावरण बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा गुलाब के पत्ते एक प्रकार के आहार के रूप में उपयोग किया जाता है, सलाद या चाय बनाने के लिए। एक और महत्वपूर्ण उपयोग है रोज वाटर बनाना, जो त्वचा की देखभाल करता है और सौंदर्य के लिए उपयोग किया जाता है। अन्य उपयोगों में गुलाब के फूलों के पेटल्स से कपड़े, आभूषण, मेकअप उत्पादों आदि का निर्माण किया जाता है।